हेलो मुकेश, हेलो। हेलो, माझ्यासोबत मेरे साथ कलेक्शन वर्सेस करेगा? हेलो। हाँ तो चलो दिखाओ, पहले तुम दिखाओ कोई भी बंडल, और जो पहले 5 बंडल दिखाएगा, अच्छा जिसके मतलब समझ गया तुमको? हाँ, जिसके 5 पॉइंट पहले होगा वो जीता विजेता होगा, और जो हारेगा, ठीक है। या चलो दिखाओ, पहली बार तुम दिखाओ। चलो ठीक है, मैं दिखाऊंगा ये वाला। दिखाओ, ये वाला दिखाओ। अरे भाई नहीं होगा। नुबड़े के पास क्या होता है ब्रदर? दिखा, दम है तो दिखा। दिखा ना। है क्या नहीं? है क्या नहीं? जल्दी बोल, वीडियो में लेट होता है। अरे जल्दी देख भाई, कल सुबह पनवेल जाना है। नहीं, ये चल दिखाओ, 1 पॉइंट हो गया मेरा, तुम दिखाओ। हाँ दिखाओ। कोई भी पूरा बंडल वाला पहनना, ठीक है। एक ये पैंट, फिर टी शर्ट वेगड़ी और बाल वेगड़े, ऐसा मत पहनना, ठीक है। दिखा। अगर तू मुझसे जीता ना, तेरे को 1000 डायमंड का टॉप अप दूंगा अभी के अभी, वो भी वीडियो में। दिखा। अरे हे भाई, ओके मेरे पास, तू काय को टेंशन ले रहा है? चलो तेरा भी एक हो गया। हेलो। हेलो मुकेश। मैं, तेरा भी एक हो गया, अभी मैं दिखाता हूँ, ठीक है, दूसरा। ये दिखा। ये दिखा। अरे ये दिखा, जल्दी जल्दी। दिखा रहा। हेलो। अरे नुबड़े बुड़बक भक्त, तेरी तेरी औकात नहीं इतनी, तू मेरे साथ कलेक्शन वर्सेस करेगा?